श्री शिवाय आयुर्वेदा की तरफ से आप सभी को मैरी क्रिसमस। सर्दियों का मौसम चल रहा है और क्रिसमस का त्योहार भी मनाना है, तो सर्दी खांसी से बचने के लिए हम बनाते हैं हल्दी का दूध। इसमें 1 गिलास तक दूध लेना है और आधी चम्मच तक हल्दी पाउडर, और बस इसको इस तरीके से हमने गैस पे रख देना है उबालने के लिए। अब इसको अच्छे से उबाल लेना है और उबाल कर बस लेना है। इसको लीजिए और इम्यूनिटी को बढ़ाइए और बीमारियों को दूर भगाइए। इन्हीं आयुर्वेदिक टिप्स के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।